أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم برغوش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ودخل الجنة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدك میرے بچوں آج ہم لوگ نائنتھ کلاس میتھمیٹکس چیپٹر نمبر 13 کا تھرڈ تھیرم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے اور اس کے پروف کو دیکھیں گے سو بیٹا جی تھرڈ تھیرم کہتا کیا ہے بہت ہی آسان قسم کا تھیرم ہے اسٹیٹمنٹ ہر بچے کو ایک دفعہ سمجھنے پہ سمجھ آ جائے گی کہتا ہے دا سم آف دا لینتھ آف اینی ٹو سائڈس یہ آپ کے ایک ٹرائنگل ہے دیکھ رہے ہیں اے بی سی اس کو بھول جائیں یہ کنسٹرکشن ہے آپ کی اے بی سی ایک ٹرائنگل ہے کہتا ہے آپ اے سی میں اے بی کو ایڈ کرو آنسر بی سی سے کیا آئے گا بڑھائے گا نہیں سمجھے اے سی بی سی کو جمع کرو تو اے بی سے بڑھائے گا کوئی سی دو سائڈس کو ایڈ کر لو ان دو کا سم تیسری سے بڑا ہوگا ان دو کا سم اس سے بڑا ہوگا ان دو کا سم اس سے بڑا ہوگا ابھی بھی بات آپ نہیں سمجھے تو پوچھ لو میرے سے یہ کہ آپ نے سم لینا وہ تیسری سے بڑھائے گا یہ ہم نے پروف کرنا گیون ہماری ٹرائنگل ہوگی کنسٹرکشن بڑی مزے دار قسم کے ہم کریں گے یہاں پہ اور پریویس جو دو تھیرم ہم نے پروف کیا وہ یہاں پہ ہم لوگ یوز بھی کریں گے کلیئر ہو گیا اسٹارٹ کروں تھیرم ٹرائنگل ہے اس کا نام کیا اے سی پرابلم کسی کو تو بیٹا جی گیون جی کیا ٹرائنگل اے بی سی ہمیں گیون گیون یہ ہے تو گروپ کیا بیٹا ہمارا ہمیں پروف یہ کرنا پہلے دیکھیں ایسا نا چلے اس میں اینٹی کلاک وائز اے بی پلس بی سی گریٹر دین ان کے میگنیچیوڈ بھی ساتھ لیتے ہیں دا میگنیچیوڈ آف اے سی سی اے سی اے کی بات ٹھیک ہے پھر بیٹا آپ دیکھیں میں نے پہلے اے سے شروع کیا تھا بی سے شروع کر لیا بی سی پلس سی اے کا میگنیچیوڈ پلس سی اے کا میگنیچیوڈ گریٹر ہوگا کس سے میگنیچیوڈ آف اے بی سے کسی بچے کو پرابلم ہو بیٹا بیٹا کسی بچے کو پرابلم ہو پوچھ لو میرے سے ٹھیک ہے سملرلی میگنیچیوڈ آف جی میرا بچہ یہ لیں کلیئر ہو گیا مسئلہ کسی کو بیٹا جی چھوٹی سی کنسٹرکشن کرتے ہیں اور اپنا کام شروع کر دیتے ہیں کنسٹرکشن یہ ہے کہ ہم اس سائڈ کو آگے ایکسٹینڈ کرتے ہیں کتنا ایکسٹینڈ کرنا ہے کہ جو سی اے کی لینتھ ہے نا اور اس پوائنٹ کا نام ہم رکھ دیتے ہیں ڈی اس پوائنٹ کا نام یہ ڈی کا سی سے جو فاصلہ نا یہ برابر ہے سی کے اے سے فاصلے سے جتنے فاصلے پہ اے ہے نا سی سے اتنے فاصلے پہ ڈی لے لو اور پھر اس ڈی کو کس سے جوائن کرو جی اے کے ساتھ یہ جوائن کر دی پرابلم بیٹا کسی کو اور اس اینگل کو نام دیتا اینگل ون کا اور اس اینگل کو نام دیتا اینگل ٹو کا پرابلم کسی بچے کو کلیئر ہے لکھ دوں پروڈیوس بی سی سائڈ ٹو پوائنٹ ڈی سچ دیٹ
जी बेटा ठीक है, हो गया क्लियर? शाबाश बेटा, सजदा है बेटा जी, ये जो सी का ए से डिस्टेंस है ना, ये बराबर होना चाहिए, ये कॉन्ग्रुएंट होना चाहिए सी के डी से डिस्टेंस, हमने इसको इसके बराबर कहा, ठीक है ना, ये डिस्टेंस बराबर है, ये ना कहना कहीं असल मैंने इसको वहां ट्रांसफर कर दिया, प्रॉब्लम है किसी को तो पूछ लो, क्लियर हो गया? और उसके बाद क्या थे बेटा, लेबल एंगल्स, एस एंगल वन एज इन फिगर, प्रॉब्लम किसी को, किसी बच्चों को बात नहीं समझ आई मुझसे पूछ ले। अच्छा बेटा जी अब प्रूफ देख लो जी, इसका बड़ा ही आसान सा प्रूफ है, इसका प्रूफ तो खुद ब खुद ही हो जाएगा, ये चेक करें, आपने देखना है मुझे प्रूफ, मैं अभी देखें आपको लिख दूंगा, और साथ क्या आ जाएंगे बड़े ही अच्छे किस्म के छोटे छोटे प्यारे प्यारे से रीजंस। देखें जरा, पहला क्या करेंगे हम लोग, जरा बताएं रीजन क्या देंगे, स्टेटमेंट क्या लिखेंगे मुझे बताएं, इन ट्रायंगल नाम क्या इसका, सीडीए, हाईलाइट कर दूं, दिस ट्रायंगल, ये ट्रायंगल, अब इस ट्रायंगल में मुझे आप ये बताएं, इस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल सीडी ए, हमने कंस्ट्रक्शन की है कि ये साइड इसके क्या है, तो बताएं इसके सामने एंगल कौन सा, तो बेटा जी इस साइड के सामने एंगल 2 है, तो क्या एंगल 2 कॉन्ग्रुएंट होगा एंगल 1 के, अगर है तो जवाब दें क्यों, वजह, हाँ जी, एंगल्स अपोजिट टू कॉन्ग्रुएंट साइड्स आर कॉन्ग्रुएंट, समझ आ गया, स्टेटमेंट 1 आ गई हमारे पास, प्रॉब्लम किसी बच्चों को, गौर से सुनना, और यही स्टेटमेंट आपकी बुक पे थोड़ा सा पॉइंट्स आगे पीछे करके लिखी गई है, क्या गल है, ठीक है बेटा, सबको क्लियर है? अब अगर मुझे एक भाव बताओ सारे के सारे, इंस्टाग्राम के पीछे कंस्ट्रक्शन डाल देना, हमारी कंस्ट्रक्शन भी बुक पे लिखा था, मैं भी डाल देता हूँ, क्लियर हो गया? अब मेरे बच्चे जरा गौर करना, ये जो एंगल 1 है, ये पहले इसके देखो 2 को, मैं यहां लिख सकता हूं कि मैग्नीट्यूड ऑफ दिस टोटल एंगल एट ए, मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल डी ए बी, डी ए बी, क्या ये बड़ा है मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल 2 से या नहीं, क्यों बड़ा बता, पार्ट है ये, इसका टुकड़ा है, तो जो टोटल है वो टुकड़े से तो बड़ा ही होगा ना, इसके आगे बेटा आप ये रीजन दे दें कि मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल असल में जो डी डी ए बी है, ये क्या, ये क्या बराबर है मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल 2 प्लस द मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल सी ए, ये वाला पार्ट, ये भी इसके अंदर ऐड होगा, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल सी ए बी, तो बेटा जब मैं इसको निकाल दूंगा तो ये छोटा ही हो जाएगा ना, तो अब मुझे बताया फ्रॉम 1 एंड 2 के बाद साबित होती है, इसका मतलब तो यही होगा कि एंगल 1 भी इससे छोटा होगा, क्योंकि 2 छोटा है तो फिर 1 भी छोटा ही होगा, इसका मतलब ये वाला एंगल इस पूरे एंगल से छोटा है, किसी बच्चे का मसला है तो पूछे मेरे से, नहीं है ना, चले आगे, पक्का?
चलो जी, सो मैं यहां पर डाल रहा हूं कि ये वाला जो एंगल है मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल डी ए बी है, ये एंगल वन से भी क्या ग्रेटर है। ये कौन सी स्टेटमेंट आ गई बेटा जी? काम हो गया, बस खत्म हो गया सारा कुछ। अब आप जरा एक ट्रायंगल को कंसीडर कर लेना जिसकी मैं अब आपसे बात करूंगा। ये समझे, ये साइड बीच में आई नहीं, सी ए बीच में है ही नहीं। मैं जरा नेक्स्ट स्लाइड पे आपको ले चलता हूं, आ जाए जरा यहां पर। आप समझे ये साइड बीच में, और भूल जाए आप इस टू को भी, समझे नहीं समझे? ट्रायंगल बन गए नहीं बन गए जी बेटा? ठीक है, अब देखें जरा ट्रायंगल अगर आ गया सारों को जी। स्टेटमेंट्स डालते हैं, रीजंस डालते हैं। पहले मैं स्टेटमेंट थ्री यहां पे डाल दूं। स्टेटमेंट थ्री समझ आ रहा नहीं आ रहा? ये थ्री स्टेटमेंट जो है देख रहे हैं आप लोग, क्या है स्टेटमेंट थ्री? मैग्नीट्यूड ऑफ एंगल डी ए, ये वाला पूरा एंगल असल में वन से बड़ा हो चुका है, इज ग्रेटर देन एंगल वन का मैग्नीट्यूड जो है। क्लियर हो गया? ये हमारी तीसरी स्टेटमेंट है। अब हम यहां से आगे जा रहे हैं। बेटा मुझे ये बताओ, जो आपका पहला थ्योरम है याद है, वो क्या कहता है? बड़ी साइड के सामने क्या होगा और छोटी साइड के सामने? ये आपका पहला थ्योरम था। दूसरा थ्योरम क्या कहता है? बड़े एंगल के सामने बड़ी साइड और छोटे एंगल के सामने। अब जरा ये देखना, इन ट्रायंगल डी ए बी, ये तीन वर्टिसेस हैं इसके, एक ये वर्टेक्स है, एक ये वर्टेक्स है। सुन रहे नहीं सुन रहे? सुन रहे हो पक्का? क्या मैं लिख सकता हूं, मेरी बात गौर से सुनना, क्या मैं लिख सकता हूं इन ट्राइंगल डी ए बी जो आपकी साइड बी डी है, कौन ये किसके सामने? इस एंगल ए के सामने है ना, ये ग्रेटर होगी इन मैग्नीट्यूड देन वन के सामने। कौन सी साइड है? ए बी जी, मानते हो नहीं मानते? ये मैं फ्रॉम थ्री लिख रहा हूं, ठीक है। अब बुक पे इन्होंने पूरा थ्योरम जड़ा होगा, इधर देखें, ये बेटा सारी बातें लिख लिखा के बाय थ्री। या बेटा आप यहां पे एक रीजन दे सकते हैं कि ग्रेटर एंगल है, ग्रेटर साइड अपोजिट टू एंड स्मॉलर एंगल है, स्मॉलर साइड अपोजिट टू। प्रॉब्लम किसी को? आगे चले बेटा चले। अच्छा मुझे एक बात बताओ, जो बी डी है ये किसके बराबर है? बी सी प्लस सी डी लिख सकता हूं, बिकॉज बी डी इज इक्वल टू, या मैग्नीट्यूड ऑफ बी डी इज इक्वल टू मैग्नीट्यूड ऑफ बी सी प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ सी डी या डी सी, एक ही बात है। क्या मैं यहां पर रिप्लेस कर सकता हूं इसको? तो मैं इसकी जगह पर डाल दूंगा मैग्नीट्यूड ऑफ सी डी प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ बी सी is greater than magnitude of AB. मैंने कंस्ट्रक्शन में एक बात कही थी बच्चों, वो क्या बात थी कि CD किसके बराबर? कि CD किसके बराबर था? किसके बराबर था? इसके बराबर नहीं था, याद है? तो मैं यहां पे लिख सकता हूं कंस्ट्रक्शन में, विकास हमारे पास जो AC है वो कॉन्ग्रूवेंट है किसके? CD के। क्लियर हुआ? तो आप इसकी जगह पे क्या डाल दें? मैग्नीट्यूड ऑफ ए सी प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ बी सी इज ग्रेटर देन द मैग्नीट्यूड ऑफ ए बी। प्रॉब्लम किसी को? भाई प्रूव हो गया ना, इन दो साइड्स का सम इस साइड से बड़ा है, चेक कर लिए। सिमिलरली इट कैन बी शोन फर्दर, सिमिलरली कैन बी प्रूव्ड। क्या प्रूव्ड? बाकी जो रह गई है, ए सी प्लस क्या लिखा जी?
एसी प्लस बीसी का है ना, यही का है ना, तो बीसी प्लस एसी एबी से बड़ा है। हम प्रूव कर सकते हैं कि एबी प्लस बीसी किससे बड़ा होगा, सीए से। फिर बोले हैं एबी प्लस सीए किससे बड़ा होगा, बीसी से। ये हम प्रूव कर सकते हैं, एक हम शो करते बाकी हम शो कर सकते हैं। सिमिलरली थ्योरम कंप्लीट हो गया। ज्यादा किसी बच्चों को बात नहीं समझ आई तो पूछा।